ये छोटा सा पपी 2 दिन से भूखा था। वो एक होटल के बाहर खड़ा खाने को देख रहा था। हाँ हाँ, देखो इस गरीना रो रहा है, खाना नहीं मिल रहा। हमारे पास इतना खाना है और उसके पास कुछ नहीं। अचानक एक छोटा बच्चा आया। उसने पपी को खाना दिया।